कि आजादी से पहले भी लोग राजनीतिक थे। उस वक्त का राजनीतिक जो एक नारा होता था, वो जब घर से निकलते थे जरूर कहते थे माँ गोली सीने पे खाएंगे, भारत माता को आजाद कराएंगे। एक ही मकसद था कि इस मातृभूमि को अंग्रेजों से आजादी दिलानी। गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई शालिनी चौधरी ऑन हेडमिस्ट्रेस ममता मॉडर्न स्कूल ऑन बिहाफ ऑफ नवजीवन स्कूल अंकुर विहार, प्रेसिडेंसी द इंटरनेशनल स्कूल भिवाड़ी and Mamta Modern School Vikaspuri, welcome the guest of the day, Mr. Bittaji. I also welcome our chairman, sir, Mr. Y.P. Purang, our manager, sir, Mr. Manoj Sharma, our principal, Mrs. Pallavi Sharma, Mr. Sandeep Dikshit, principal, Navjeevan School, Ms. Shalini Malhotra, principal, Presidency International School, the teacher and staff of the schools, our students and all the parents watching us live. This is a day to pay tribute to the sacrifices of many braves who won us this freedom. So, to begin the program, I invite our principal ma'am, Mrs. Pallavi Sharma, to speak on the occasion. Over to you, ma'am. Good morning, everyone. We have all joined together once again for celebrating our 74th Independence Day virtually with none other than a very renowned personality, Shri M.S. Bittaji. On behalf of Mamta Modern School, Navjeevan Academy, Presidency International School, I welcome all the guests, the parents, the students who have joined us today. Sir, we welcome you and we are truly honored for your benign presence amongst us today. Shri Bittaji is the chairman of the All India Anti-Terrorist Front and the former president of the Indian Youth Congress. He was made the president of the Indian Youth Congress by P.V. Narasimha Rao Ji, and Mr. Bitta was a minister in Punjab government of Mr. Beyant Singh. Mr. M.S. Bittaji nurtured a patriotic passion right from his childhood and was very inquisitive by nature. His ideology and thinking was greatly influenced by our great freedom fighters, Subhash Chandra Bose, Chandrasekhar Azad, Shaheed Udham Singh, and Bhagat Singh. Bittaji was baptized into politics in 1974 when he was in the 8th standard. From an ordinary Seva Dal volunteer, he rose to the position of the Amritsar Youth Congress president. And by this time, militancy was already on the rise and Bittaji soon was involved in an ugly confrontation with the militants. The young Congress leader received warning against unfurling the tricolor on Independence Day in 1980. He ignored it, and in that function, seven of his friends were attacked and injured by the militants. Bittaji, however, refused to be cowed down by the threatening militants and continued his campaign against them with even more determination. I'm overwhelmed that such a great patriot and a renowned personality is amidst us today. And it is indeed our proud privilege that you took out some time, sir, from your busy schedule and accepted our request to share a few words from your vast experience with us on such a momentous day of independence. Sir, I'm sure your enriching words are surely going to motivate all the attendees of today's program. Once again, I take this opportunity to wish all our guests a very happy Independence Day. And now I'd like to invite the principal of Presidency International School, Bhiwadi. Sir, aapko yaad hoga, sir, aap Bhiwadi aaye the aur aapne tehlka machaya diya tha, sir, apni speech se Bhiwadi mein. Aaj wahi log aapko dobara sunne ke liye bahut utsuk hai, sir. Main amantrit karti hoon Presidency International School ki principal, Ms. Shalini Malhotra ko. नमस्कार सर, वंदे मातरम। वंदे मातरम। आज के दिन आपसे दोबारा मुलाकात होना सर हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। आप जब हमारे स्कूल आए थे वो ना सिर्फ हमारे लिए बहुत बड़े गौरव का विषय था, भिवाड़ी के लिए बहुत बड़ा विषय था। यू हैव ऑलवेज बीन अ सोर्स ऑफ ग्रेट इंस्पिरेशन टू अस एंड सर, ड्यूरिंग दीज टाइम्स ऑफ अनसर्टेनिटी द स्कूल इज डूइंग इट्स बिट टू वर्क फॉर द फ्यूचर जनरेशन। जैसे आप हमेशा कहते हैं कि बच्चे इस देश की अमानत हैं, जैसे बच्चे हम स्कूल में बनाएंगे वैसा देश बनेगा आगे जाके। तो सर,
The work that our school has done in the past few months has all been recorded in our newsletter. तो सर हम चाहते थे कि हम इस मौके पे आपसे फिर से रिक्वेस्ट करें कि आप आज हमारे स्कूल के न्यूज़लेटर को इनॉग्रेट करें और परमिशन दे हमारे स्कूल के न्यूज़लेटर को इनॉग्रेट करने की। आज इस आजादी को जो शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, मंगल पांडे, सफाकुल्ला खान, रानी झांसी, जलियांवाला बाग के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, शहीद उद्धम सिंह जी, इतनी बड़ी कुर्बानियों, शहादतों से 74 साल हो गए इस देश की आजादी को, बड़ी मुश्किल से देश आजाद हुआ। आज हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रश्न और एक बड़ा सवाल है कि हम इस आजादी की रक्षा कर पाए। क्या जो शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद, शहीद आजम उद्धम सिंह जी, जिन्होंने जनरल डायर का बदला ले जाके यूके में लिया था कई वर्षों के बाद, उनका मकसद क्या था कि ये मातृभूमि अंग्रेजों से आजाद कराना और आने वाली जनरेशन के लिए एक आजाद भारत छोड़ना। चाहते तो वो भी जिंदा रह सकते थे, जिंदा रह के बहुत कुछ बन सकते थे, पर नहीं, उन्होंने मौत को अपनी दोस्त समझा, उन्होंने मौत को अपने साथ गले लगाया और भारत को आजाद कराया। ये बहुत बड़ा एक प्रश्न और सवाल भी बनता है कि आजादी से पहले भी लोग राजनीतिक थे, उस वक्त का राजनीतिक जो एक नारा होता था, वो जब घर से निकलते थे जरूर कहते थे माँ गोली सीने पे खाएंगे, भारत माता को आजाद कराएंगे, एक ही मकसद था कि इस मातृभूमि को अंग्रेजों से आजादी दिलानी। क्या उसके बाद सरदार पटेल जी और लाल बहादुर शास्त्री जी के बाद जो वो चाहते थे आजादी, गरीब और अमीर में फर्क ना रहे, कास्ट और मजहब में फर्क ना रहे, हम सब एक रहे, छोटा बड़ा ना रहे, क्या वो राजनीति पहले की तरह अपने जगह के ऊपर खड़ी हुई? नहीं, वो खड़ी नहीं हुई। कारण हम वोट और सत्ता के लालच के अंदर राजनीति को इतना कमजोर, इतना बदनाम कर दिया कि आपने देखा होगा कश्मीर के अंदर आज तक हमारे हजारों जवानों की शहादतें हुई, हमारे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाइयों के खून से बने तिरंगे झंडे का अपमान हुआ, पूरे देश में जगह जगह में बम ब्लास्ट, गोलियां चली, 26/11 जैसी घटना हुई, पार्लियामेंट जैसी घटना हुई। अब जाके एक वक्त ऐसा आया है, भगवान की कृपा से, उन शहीदों की शहादतों की ब्लेसिंग से, कि हमें हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी मिले, जिन्होंने अपना एक ही मकसद रखा, प्रथम राष्ट्र, और सीमाओं पे जाते हुए यही कहा, तेरा वैभव अमर रहे मां हम दिन चार रहे ना रहे, तेरी धरती हमेशा अमर रहे हम रहे या ना रहे। और आपने देखा होगा 74 साल की जो कश्मीर के अंदर आतंकवाद की गुलामी थी, राजनीतिक लोगों की जो गलतियां थी, जो हमारे जवानों की शहादतें, कुर्बानियां हुई, बहनों के सुहाग उजड़े, बच्चे यतीम हुए, खून की नदियां बही, हुआ क्या? जगह जगह पत्थर फेंके गए, एक हिंदुस्तान का एक बहादुर योद्धा आया, नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने आकर के पहले प्यार का रास्ता अपनाया पाकिस्तान से, पाकिस्तान भी गए, महात्मा गांधी की सोच पे चले, इस भारत के बारे में पूरी दुनिया को बताया कि हमारा देश ऐसा नहीं है, हमारा देश अमन शांति चाहता है, पूरी दुनिया में अमन शांति चाहता है। पर जब पाकिस्तान ने दीनानगर की घटना, पठानकोट की घटना, कि उसके बाद फिर गोली का जवाब गोली चला,
और आपने देखा कश्मीर के अंदर 15 अगस्त को 26 जनवरी को अलग झंडा लहराया जाता था, तिरंगे झंडे का अपमान होता था। 370 धारा हटाने के बाद आज तिरंगा झंडा एक, अब राष्ट्रगान एक, अब संविधान एक, अब भारत एक कर दिया। ये हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जी ने पहल की और हमारी वो नस्लें, आने वाली नस्लें, हमारे वो शहीदों के परिवार जो जवान मौत का कफन बांध करके मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा करते हुए कुर्बान हुए, उनके परिवार हमसे सवाल जरूर पूछा करेंगे कि अब अगर नरेंद्र मोदी जी ने कर दिया तो पहला क्यों नहीं हुआ। इसका मतलब वो शहादतों के जिम्मेदार हम कहीं ना कहीं राजनीतिक थे, हमारी सोच वोट और कुर्सी सत्ता की थी। तो आज बच्चों को जरूर मैं ये कहना चाहूंगा, ये बच्चे हमारे देश का फ्यूचर है। ये बच्चे, हम नहीं कहते कि ये बच्चे क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, जहां भी जाएं, फौज में जाएं, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, या कल्पना चावला की तरह एक साइंटिस्ट बने, या अब्दुल कलाम बने, पर बच्चों को जहां भी जाएं, इनको अभी से वो शिक्षा हमें देनी है। इनको भगत सिंह जी का इतिहास बताना है, इनको चंद्रशेखर आजाद जी का इतिहास बताना है, इनको जलियांवाला बाग के शहीदों का इतिहास बताना है, इनको कुर्बानियों और शहादतों का इतिहास बताना है, इनको छत्रपति शिवाजी महाराज का इतिहास बताना है, इनको गुरु गोविंद सिंह महाराज, उनके दो साहबजादे छोटी उम्र के अंदर नियों में चनवा दिए गए, वो इतिहास बताना है। इनको बताना है उन गुरुओं के इतिहासों को, गुरु तेग बहादुर जी महाराज, हिंद की चादर, जिनको शीशगंज के ऊपर उनके शीश को काट दिया गया था, वो इतिहास बताना है कि ये कुर्बानियां और शहादतें इस मातृभूमि के लिए हजारों साल से क्यों होती रही। और आज अगर देश मुकम्मल आजाद हुआ है, आतंकवाद से मुक्त हुआ है, तो किसके कारण हुआ है, को किसकी सोच के कारण हुआ है। अगर आजादी के बाद भी चाहते सरदार पटेल जी और लाल बहादुर शास्त्री जी के बाद अगर पॉलिटिशियन चाहते तो जो आज ये कदम उठाया गया उस पर भी उठाया जा सकता था। ये बच्चों को बताना है कि हमारा मकसद एक होना चाहिए, प्रथम राष्ट्र, हम रहे या न रहे, हमारा राष्ट्र, हमारी मातृभूमि हमेशा अमर रहे। ये बच्चों को ज्ञान देना है। अगर बच्चों को हम पुराने इतिहासों को नहीं बताएंगे, इनको आज के इतिहासों की चर्चा करेंगे, तो हम इस देश को बचा नहीं पाएंगे। इसको देश को बचाने का एक जज्बा वो तभी आएगा हम पुराने इतिहासों को बताएं। अब दुनिया में देखिए, हर देश अपने पुराने इतिहासों को बता करके उनके अंदर, बच्चों के अंदर, लोगों के अंदर एक जज्बा पैदा करते हैं। और ये बताएं कि ये तिरंगा झंडा एक कागज का टुकड़ा नहीं है, ये तिरंगा झंडा जलियांवाला बाग के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों से ये तिरंगा झंडा बुना गया है, ये खून से बना हुआ तिरंगा झंडा है। मुझे याद है वो दिन 15 अगस्त का, 14 बार हम लोग आतंकवादियों के बम्बों गोलियों से हमले के बाद कई बार प्रेस के लोग मुझे सवाल पूछते हैं कि आपके ऊपर पहला हमला कब हुआ, तो मैं खुशी से गर्व से कहता हूं, पहला हमला आजादी के तिरंगे झंडे की रक्षा करते हुए अमृतसर में हुआ, जब आतंकवादियों ने कहा बेटा अगर तिरंगा झंडा लहराएगा गोलियों बम्बों से उड़ा देंगे, तो हमने मौत का कफन बांध करके ये कहा था गोली चले या बम चले तिरंगा झंडा यहीं लहराया जाएगा। सुबह 5 बजे मेरे घर में बम फेंका जाता है और हम 12 बजे झंडा लहराते हैं, इसलिए बम फेंका जाता है कि हम तिरंगे झंडे की रक्षा न कर सकें। भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, मंगल पांडे, इस्तफाकुल्ला खां, रानी झांसी, तात्या टोपे, उन शहीदों की मिली हुई आजादी की रक्षा न कर सके। तिरंगे झंडे लहराने के बाद फिर आतंकवादियों का चैलेंज आता है कि तिरंगे झंडे को उतार के इनको आग लगा दी जाएगी। हम सूरज डूबने लगता है, तिरंगे झंडे के नीचे पहरा देते हैं, जब सूरज डूबने लगता है 5 बजे के करीब वंदे मातरम और भारत माता की जय बोलते हुए तिरंगे झंडे को धीरे धीरे उतार करके अपने सीने पे लगाते हैं, वंदे मातरम और भारत माता की जय करते हुए
तिरंगे झंडे की रक्षा करते हैं, तो ये मेरा अनुभव है, अगर दिल से हम तिरंगे झंडे से प्यार करते हैं, दिल से उन शहीदों को याद करते हैं, दिल से वंदे मातरम और भारत माता की जय बोलते हैं, बड़े बड़े बम गोलियां भी जो हैं वो आपसे दूर भाग जाते हैं, ये वो हिंदुस्तान है, ये बच्चों को बताना है, जो भी करना है, थोड़ा करना है या ज्यादा करना है, वो दिल से करना है, वो दिखावा नहीं करना है, तभी देश की रक्षा कर पाएंगे। अच्छे पॉलिटिशियन, नरेंद्र मोदी जी जैसे पॉलिटिशियन, ऐसे लोगों के हमें ज्ञान भी लेना है। मत ये सोचे कि ये बीजेपी की सरकार है, मत ये सोचा जाए कि नरेंद्र मोदी बीजेपी के प्रधानमंत्री, नहीं, जो उन्होंने करके दिखाया है उसका संदेश हमें देश के हर कोने कोने में पहुंचाना है, क्योंकि उनका मकसद एक है, हमारा आने वाले युवा, हमारी युवा पीढ़ी, वो आगे बढ़ करके देश को मजबूत करें, उनको एक नया रास्ता मिले, वो देश को तरक्की के रास्ते पे लेके जाए, आने वाली जो नस्लें हैं उनके लिए एक मजबूत, एक सुरक्षित राष्ट्र दिया जाए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं, कोरोना की महामारी के कारण आपके पास नहीं आ सका, और अगली बार मेरी पूरी कोशिश होगी 15 अगस्त या 26 जनवरी को मैं आपके पास फिर हाजिर होऊंगा, बच्चों के साथ रूबरू होंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आखिर में मैं ये जरूर कहूंगा, ये बोनस की बची हुई जिंदगी में अंदर, हे भारत माँ, तेरे चरणों में शीश चढ़ाने आए हैं, जितनी भी अपने पास बची वो साथ चढ़ाने आए हैं, वंदे मातरम।